अरे ये क्या टोबो, तुमने तो ड्रैगन फ्रूट्स पहले ही खा लिया। अरे क्या करूं मम्मा, मुझे बहुत तेज भूख लगा था। अरे नहीं मम्मा, झूठ बोल रहा है। अरे हाँ मुझे पता है क्यूटी, ये झूठ बोल रहा है। आज तो मैं टोबो को छोड़ूंगी नहीं। रुक जा टोबो, देखती हूँ तू मेरे हाथों से कहाँ पर भाग के जाता है। अरे मम्मा ये लो अपना ड्रैगन फ्रूट्स, मुझे मत मारो। अरे टोबो तुमने ये क्या कर दिया, मेरा कपड़ा गंदा कर दिया। आज तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। अरे ये क्या टोबो, तुम्हारे चक्कर में मेरा पैर ही टेढ़ा हो गया। टोबो ये सब तुम्हारे चलते हुआ है। अरे मम्मा मुझे इसके लिए माफ कर दो, मुझे नहीं पता था ऐसा हो जाएगा। अरे टोबो लेकिन मैं तो झूठ बोल रही हूँ। रुको पहले मैं अपने वॉशिंग मशीन में अपने कपड़े धुलती हूँ, उसके बाद तुम्हारा धुलाई करती हूँ। अरे नहीं मम्मा मुझे जाने दो। टोबो एक साथ पे ये लोगों को कहो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।